अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप सबका? कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे और अपने घर में खुश खुरम होंगे। एक न्यू वीडियो के साथ मैं आपके सामने हाजिर हूँ। आज मैं आपको एक घरेलू रेमेडी बताऊंगी। जो चीज़ें हमारे पास घर में अमूमन मौजूद होती हैं किचन में, उससे आपका जो ये खांसी, रेशा, बलगम वगैरह हो जाती है, इसको ठीक करने की ये रेमेडी है और बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। ये मेरी अपना आजमाया हुआ नुस्खा है और इससे ना सिर्फ ये कि आपका रेशा खांसी ठीक होगा, बल्कि इसके मुसलसल इस्तेमाल से आपका पूरा विंटर सीजन बहुत अच्छे तरीके से गुजर जाएगा और आपको दोबारा भी रेशे, खांसी की, बलगम की तकलीफ नहीं होगी इंशाल्लाह। तो इसके लिए आपको क्या चीज़ें चाहिए मैं आपको बताती हूँ। ये है अदरक। इसको मैंने बारीक चॉप कर लिया है ताकि जिस वक्त हम इसको इस्तेमाल करें तो इसका अच्छा सा रस निकले। लौंग है, दारचीनी, बड़ी इलायची, छोटी इलायची और ये है ब्लैक पेपर यानी कि काली मिर्च, साबित काली मिर्च। आपने क्या करना है कि मैंने एक इंच का टुकड़ा लिया था अदरक का और इसको मैंने बारीक चॉप किया है क्योंकि मैंने पानी में बॉईल करना है इसको। तो बारीक अगर चॉप होगी तो ज़रा इजीली इसका जो अर्क है वो निकलेगा। आपने इसको 20 से 25 मिनट 2.5 कप पानी में बॉईल करना है। 2.5 कप पानी में जब बॉईल करेंगे तो इतना इसको पकाना है कि पानी 2 कप रह जाए। इसमें हर चीज़ जो है वो फ़ायदेमंद है। इसका एक और फ़ायदा ये है कि आपको मुस्तकिल जो सर्दी होती है, किसी को सर्दी लगती है बहुत ज़्यादा, उससे भी आपको बचाएगा। सीने की जकड़न को ठीक करेगा और आपका इम्यून सिस्टम भी स्ट्रांग करेगी। ये भी उसके लिए भी बेहतरीन ये है। तो ये मैंने देगची में 2.5 कप पानी ले लिया है। इसमें मैं ये डाल रही हूँ अदरक, जिसको मैंने बारीक चॉप कर लिया था, ब्लैक पेपर और ये 2 सब्ज़ इलायची हैं, बहुत ही फ़ायदेमंद चीज़। एक बड़ी इलायची, एक दालचीनी और 4 लौंग। ठीक है, अब मैं इसको बॉईल करने के लिए रखती हूँ और फिर मैं आपको कुछ देर के बाद दिखाती हूँ। ये मैंने बॉईल करने के लिए रख दिया है। स्टार्ट में मैंने इसको तेज़ आंच की है इसकी और 2 मिनट्स के बाद मैं इसकी आंच हल्की कर दूँगी और कम से कम 20 मिनट्स या 25 मिनट्स भी आप इस पे लगा सकते हैं ताकि अदरक का और सब चीज़ें जितनी भी हमने डाली हैं इसमें हर्ब्स, उनका अच्छा सा अर्क निकल आए। तो मैं इसको ढक देती हूँ 2 मिनट्स फुल आंच और उसके बाद हल्की आंच पर। ये देखें अब ये बहुत अच्छा सा बॉयल हो गया है। 25 मिनट्स इसको हो गए हैं। मैंने अच्छा से इसको पकाया है ताकि अदरक का और दालचीनी, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, काली मिर्च और जो लौंग है उसका अच्छा सा अर्क निकल आए। अब हमारा ये बॉयल हो गया है। अब इसमें हम ये एक कप में डालेंगे, थोड़ा सा छान लेंगे क्योंकि मुंह में हमारे ज़रात वगैरह ना आए। जो हमने डाला है उसका अर्क तो निकल आया ना सारा, तो उसकी ज़रूरत नहीं है कि सारा अर्क वो भी आए, हमारे हर्ब्स भी हमारे मुंह में आए। मैंने तकरीबन 3 कप पानी डाला था जो अब ड्राई होके 2.5 कप रह गया है। जब अदरक और डिफरेंट हर्ब्स का जो कहवा है वो तैयार हो गया है, सर्दियों में इंतहाई इफ़ेक्टिव है। आपके सीने को गर्म रखेगा, आपको सर्दी से बचाएगा, रेशा, खांसी, बलगम को दूर करेगा इंशाल्लाह। आप इसको ज़रूर ट्राई करें, ख़ुद पिएं, पूरे घर वालों को पिलाएं। तो इसको दिन में 2 से 3 बार आप इस्तेमाल कर सकते हैं। हाफ ऑफ कप इस्तेमाल करें, रात को सोते हुए तो ज़रूर ही इस्तेमाल करें। तो इसको वैसे भी इसका जायका बहुत अच्छा है, आप ऐसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन अगर आप इसमें शहद भी डाल लें तो ये तो जिनको पसंद नहीं है जायका तो वो भी बहुत हैप्पीली इसको पी लेंगे। और दूसरा वैसे भी शहद का बहुत ज़्यादा फ़ायदा है। तो मैं इसमें आपको शहद डाल के दिखा रही हूँ। एक में मैं शहद मिक्स कर रही हूँ और एक में नहीं कर रही क्योंकि मुझे तो वैसे ही इसका जायका बहुत पसंद है। तो ये मैं पी लूँगी, ये मैं अपने बच्चों को दे दूँगी हाफ हाफ कप। ये वो फिर बहुत शौक से कि मीठा होगा, जायका अच्छा होगा तो बहुत हैप्पीली वो पी लेंगे।
उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में मुझे बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी और मज़ीद क्या चीज़ आप इसमें इम्प्रूवमेंट चाह रहे हैं। नेक्स्ट वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।